हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल वर्क लाइफ पर। गाइस, तो जैसा कि आपको चित्र से समझ में आ रहा होगा, आज हम लोग किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? बेसिक फोर्सेस इन नेचर। जल्दी से मैं गाइस आप लोग को एक इंट्रोडक्शन बता दूं। जैसे आप लोग सबको पता है कि जैसे हम लोग अर्थ पे रहते हैं, हम लोग एक सोलर सिस्टम में है, हम लोग एक गैलेक्सी में, यूनिवर्स में है, जो कि काफी बड़ा है। करेक्ट। और इनफैक्ट हम लोग के शरीर के अंदर जो टिश्यूज होते हैं, जो सेल्स होते हैं, इनफैक्ट क्रोमोसोम्स, डीएनए, वो काफी छोटे होते हैं। करेक्ट। तो इतने छोटे स्केल से लेकर के इतने बड़े स्केल तक के ऑब्जेक्ट्स जो हम लोग के एग्जिस्ट कर रहे हैं हम लोग के सराउंडिंग्स में, इन सब में कुछ ना कुछ फोर्स एप्लीकेबल होता है। कुछ ना कुछ फोर्स हर समय हर सेकेंड लग रहा है ना। तो इनको सम डिफरेंट टाइप्स में बांटा गया है। तो वो कौन से फोर्सेस होते हैं नेचर में, उसी के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोग को बहुत मजा आएगा गाइस आज की क्लास में। ये एक क्यूरियोसिटी भरा क्लास है। इनफैक्ट ये क्लास 11 का बहुत इंट्रोडक्शन पार्ट भी है। हम लोग इसके बारे में जल्दी से जानना स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग चैनल पर न्यू हैं तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, हम लोग के चैनल को लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए। ठीक है। तो थोड़ा बहुत आपको आइडिया लग रहा होगा इस फोटो देख करके कि बीच में हम लोग का अर्थ है ना। उसके बाद फिर यहाँ पे रिंग्स है, इसका मतलब सैटर्न है। इनफैक्ट यहाँ पे हम लोग का एक एटम भी दिखाया गया है। तो इनको सबके में कुछ हम लोग सब ऑब्जेक्ट्स में कुछ ना कुछ फोर्स लग रहा है। तो इन सारे फोर्सेस को कौन से कैटेगरीज में बांटते हैं, इसी के बारे में आज हम लोग थोड़ा चर्चा करेंगे। ऑलराइट। तो गाइज स्टार्ट करते हैं विद जय हिंद। ऑलराइट। तो गाइज हम लोग बताते हैं कि सबसे पहले हम लोग अगर फोर्सेस को बांटे तो हम लोग टाइटल दें अपने साइड का। वो होता है कि बेसिक फोर्सेस इन नेचर। जितने भी नेचर में फोर्सेस होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं। ठीक है। तो इसी को आज हम लोग क्लासीफाई करेंगे और इसके बारे में थोड़ा जानेंगे डिटेल में। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं विद वेरी फर्स्ट फोर्स। ठीक है। तो गाइज आप लोग को सबसे पहले बता दूं कि टोटल जितने भी फोर्स होते हैं उनको चार कैटेगरीज में बांटा गया है। फोर कैटेगरीज में बांटे गए सारे फोर्सेस को। और उनका नाम कैसा है? सबसे पहला है ग्रेविटेशनल फोर्स, जैसे कि आप लोग को सबको पता है। ठीक है। ग्रेविटेशनल फोर्स ये कौन सा फोर्स होता है? ठीक है, इसको हम लोग डिनोट कर देते हैं एफ जी से। एक ऐसा फोर्स होता है जो दैट हैपेंस ड्यू टू द एग्जिस्टेंस ऑफ मास। किसी भी मास के कारण, सबको फॉर्मूला भी याद हो, जी एम वन एम टू बाई आर स्क्वायर। अगर दो हम लोग के पास कोई भी एम वन एम टू बॉडीज है, यहाँ पे m1 है इसका मास, इसका मास m2 है, बीच की अगर रेडियस, इनफैक्ट बीच का डिस्टेंस अगर r है, तो दैट दिस फोर्स इज गिवन बाय दिस फॉर्मूला। ठीक है। ये अपना होता है फर्स्ट बेसिक फोर्स इन नेचर। ठीक है। वीक फोर्स होता है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। इसका रेंज कितना है, इसमें कितनी कौन से ऑब्जेक्ट्स में लगता है, कितने दूरी पे लगता है, किन किन ऑब्जेक्ट्स पे लगता है, वो भी हम लोग समझेंगे। ठीक है। तो ये हो गया पहला। तो गाइस हम लोग सेकंड पढ़ेंगे कि सेकंड टाइप ऑफ फोर्स क्या होता है। वो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यानी नाम से ही क्लियर है, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक ऐसा फोर्स जो ये इसको हम लोग डिनोट कर देते हैं गाइस एफ से। ऐसा फोर्स जो मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रिसिटी से डेवलप हो उसको हम लोग बोलते हैं क्या? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। ठीक है। इसके बारे में हम लोग भी आगे भी पढ़ेंगे ऑब्वियसली। हम लोग थर्ड टाइप ऑफ फोर्स में हम लोग को डिफाइन करेंगे, हम लोग को, जिसको हम लोग डिफाइन करते हैं एज वीक फोर्स। ऐसा फोर्स जो जिसका मैग्नीट्यूड कम हो। ठीक है। वो भी बताते हैं गाइस किस किस में लगता है, एक सर्टेन सेट ऑफ एलिमेंट्स में लगता है। ठीक है। जैसे कि सब न्यूक्लियर साइज में, जैसे हम लोग का न्यूक्लियस लेवल के, एटम्स लेवल के जो बीच में फोर्सेस होते हैं, उनको इसके कैटेगरी में लाया जाता है। और फाइनली फोर्थ होता है न्यूक्लियर फोर्स। ठीक है। न्यूक्लियर फोर्स ये काफी स्ट्रॉन्ग फोर्स है गाइस। तो इन चारों के बारे में हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, अभी थोड़ा बहुत बेसिक आइडिया दे देंगे और इसको हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे। जैसा कि आप लोग को बता दें गाइस, आप लोग अभी काफी प्रिलिमिनरी स्टेज में हम लोग हैं। अभी तो काफी लंबी जर्नी तय करनी है। सारी जो आपको एक एक वर्ड के फोर्सेस दिख रहे हैं, इसके आगे के कुछ अगले कुछ महीनों में, कुछ समय में हर पे एक चैप्टर डिफाइंड है। ठीक है। हम लोग सबको डील भी करेंगे। ठीक है। ग्रेविटेशन पे भी अपना एक चैप्टर है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पे भी है। हाँ, हालांकि ये 12th पे है, 12th क्लास में। ठीक है। वीक फोर्स पे भी है, न्यूक्लियर फोर्स पे भी है। तो इन सारे के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी हम लोग थोड़ा बेसिक जान लेते हैं। हम लोग को अब नेक्स्ट क्या जानना है? नेक्स्ट जानना है गाइस कि अगर हम लोग इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल पढ़ें, यानी अगर हम लोग इसको टेबल फॉर्म आपके लिए बनाए, टेबल फॉर्म में कि हम लोग देखें कि जितने जो चारों फोर्सेस हैं, राइट, चार फोर्सेस हैं, तो इनके जो सारे फोर्सेस हैं, इनका रिलेटिव स्ट्रेंथ कितना है, कितने ताकतवर है ये, क्या कोई वीक है, क्या कोई स्ट्रांग है ना। कितना वीक है कोई दूसरे के रिस्पेक्ट में, कितना स्ट्रॉन्गर है
है ना, अगर स्ट्रॉन्ग है तो। उसके बाद फिर रेंज कितना है उसका, कितने दूरी तक लगता है, तो इसे हम लोग थोड़ा सा उस पर प्रकाश डालते हैं। ऑलराइट, तो गाइस हम लोग अब करते हैं विथ वेरी फर्स्ट हम लोग इसका टाइटल डाल देते हैं। यानी हम लोग सबसे पहले बोलते हैं कि हम लोग 4 फोर्सेस पढ़े, उसके बारे में वो कौन कौन से फोर्स हैं उसका हम लोग नीचे नाम लिख देंगे। फिर उसका रिलेटिव स्ट्रेंथ देखेंगे कि अगर हम लोग उसको कंपेयर करें तो उसका स्ट्रेंथ कितना है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे रेंज कितना है, कितने दूरी तक के लिए एप्लीकेबल होता है। और फाइनली हम लोग एक और कॉलम ऐड करेंगे, वो होता है एग्जिस्ट बिटवीन, कितने कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं जिसके बीच में एग्जिस्ट करता है। तो जैसे आप लोग सबको पता है guys, हम लोग अभी जस्ट स्टार्ट किया विद ग्रेविटेशनल फोर्स। ग्रेविटेशनल फोर्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि इसका रिलेटिव स्ट्रेंथ कितना है। ठीक है, तो गाइज हम लोग रिलेटिव स्ट्रेंथ की बात करते हैं। रिलेटिव का तो मतलब ही होता है कि हम लोग इसको कंपेयर कर रहे हैं। तो कंपेयर करेंगे तो गाइज इसके लिए एक नंबर हम लोग को बताया गया, हम लोग को बुक्स में बताया गया है कि इसको हम लोग डिनोट करते हैं 10⁻⁻38 से। ठीक है, यानी इसको कंपेयर कर रहे हैं। कंपेयर कर रहे हैं, किससे कंपेयर कर रहे हैं, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स से कर रहे हैं। हम लोग आगे देखते हैं कि वो इन चारों में से कौन सा होता है जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स होता है। लेकिन अगर उससे से कंपेयर किया जाए तो उससे 10⁻38 गुना वो वीकर है। करेक्ट, जैसे मान लीजिए कोई फोर्स जिसका जिसका स्ट्रेंथ 1 है, अगर हम लोग ये कोई फोर्स है तो एक ऐसा फोर्स एग्जिस्ट कर सकता है जिसका 1/10 हो, है ना। एक ऐसा फोर्स भी एग्जिस्ट कर सकता है जिसका 100 हो। उसी तरह से ऐसा फोर्स एग्जिस्ट जो करेगा जो इसका 1/10⁻38 हो जाएगा, बेसिकली 10⁻38 टाइम्स हो, हम लोग क्या बोलते हैं, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन। आप लोग सबको पता है इसका फॉर्मूला, लास्ट लास्ट टॉपिक में जो लोग पढ़ा था, GM/r²। इसका रेंज कितना है, इसका रेंज है काफी लॉन्ग, काफी बड़ा फोर्स है ये, मतलब काफी बड़े डिस्टेंस पे लगता है। इतनी दूरी पर हम लोग का सन है ना, 150 मिलियन किलोमीटर पे है। आप लोग को पता होगा गाइस, नहीं पता है तो अभी जान लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें और अर्थ में जो दूरी है वो कितने की है, 150 किलोमीटर की है, लेकिन तब भी इसमें ग्रेविटेशनल फोर्स एप्लीकेबल होता है। अरे, अभी हम लोग को पता होगा इसकी इसरो ने अपना कुछ महीने पहले ये आदित्य L1 भी भेजा था, है ना। आदित्य L1 एक सैटेलाइट भेजा था हम लोग जो लैग्रैंज पॉइंट 1 पे है। तो वो भी इस बात से आप लोग को पता होना चाहिए कि अपने मिशन भी चल रहे हैं, तो ये तो काफ़ी गर्व की बात है अपने इसरो के लिए, अपने भारत के लिए, है ना। तो ये भी आप लोग को जानना है कि इसमें 150 मिलियन किलोमीटर है, और हम लोग का ये जो रेंज है ग्रेविटेशनल फोर्स का वो है काफी लॉन्ग। एग्जिस्ट किन किन जगह करता है, वो एग्जिस्ट किन किन ऑब्जेक्ट्स में करता है, वो करता है इन ऑल ऑब्जेक्ट्स इन यूनिवर्स। दुनिया में जितने भी यूनिवर्स में ऑब्जेक्ट्स हैं, क्योंकि हम लोग को पता है कि अब ग्रेविटेशनल फोर्स होता है G m1m2/r²। जब तक मास रहेगा, है ना, जब तक मास रहेगा, जब तक M1 रहेगा, M2 रहेगा, जब तक उसके बीच में कोई डिस्टेंस एग्जिस्ट करेगा, तब तक ग्रेविटेशनल फोर्स लगता रहेगा। यानी इट एग्जिस्ट बिटवीन ऑल ऑब्जेक्ट्स इन यूनिवर्स। करेक्ट। हम लोग अब पढ़ते हैं सेकंड बारे में। सेकंड हम लोग ने जस्ट पढ़ा अभी कि सेकंड कौन सा फोर्स होता है, वो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। करेक्ट, हम लोग नाम दे देते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, इसका अगर हम लोग रिलेटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो ये होता है 10⁻²। यानी ये भी काफी उम्दा फोर्स है, एक तरह से हम लोग स्ट्रॉन्ग फोर्स बोल सकते हैं। ठीक है, और ये क्या होता है गाइस, आप लोग को पता है इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म के कारण, वो आगे के चैप्टर्स में भी आएंगे, लेकिन अभी के लिए आप जानिए गाइस कि ये काफी स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है, और इसका भी रेंज जस्ट लाइक ग्रेविटेशन फोर्स लॉन्ग होता है। काफी काफी खासे डिस्टेंस तक ये अपना इफेक्ट बरकरार रखता है। ठीक है, और ये किन किन में एग्जिस्ट करता है, ये एग्जिस्ट करता है चार्ज पार्टिकल्स में। ठीक है, चार्ज पार्टिकल्स कौन कौन से होते हैं। चार्ज पार्टिकल्स हम लोग को पता है, एक होता है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन होता है। इलेक्ट्रॉन का ये अपना चार्ज कितना होता है गाइस, वो होता है नेगेटिव। ठीक है, एक होता है हम लोग का प्रोटॉन। ठीक है, प्रोटॉन का चार्ज क्या होता है गाइस, वो होता है पॉजिटिव। तो अगर माइनस माइनस में कोई फोर्स एग्जिस्ट करेगा, या प्लस प्लस में करेगा कोई फोर्स एग्जिस्ट, या तीसरा केस बन सकता है माइनस प्लस में, तो इनके बीच के फोर्स को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। ठीक है, ये कितना क्लियर है। नेक्स्ट पढ़ते हैं जल्दी से गाइस की होता है तीसरा की वीक फोर्स। ठीक है, वीक फोर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, वीक फोर्स को हम लोग वीक न्यूक्लियर फोर्स भी बोलते हैं। ठीक है, तो वीक न्यूक्लियर फोर्स क्या होता है, ऐसा फोर्स जो ऑब्वियसली जिसका स्ट्रेंथ कम है, तो इसको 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 हम लोग डिनोट करें अगर रिलेटिव स्ट्रेंथ से, तो उसको हम लोग दिया जाता है उसके लिए एक नंबर 10⁻⁻13। यानी वो
का जो रिलेटिव स्ट्रेंथ है, ऑब्वियसली ये तो अपना क्लियर है गाइस, ये अपना ग्रेविटेशनल फोर्स से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, करेक्ट, क्योंकि इसका तो 10⁻38 है, काफ़ी छोटा नंबर है, 10⁻30 में से काफ़ी बड़ा है, इसका तो रिलेटिव स्ट्रेंथ काफ़ी बड़ा है, ठीक है। इसकी रेंज की बात की जाए तो इसका रेंज भी है काफ़ी शॉर्ट, इस बार जो इसका रेंज होता है वो शॉर्ट, बाकी दोनों में लॉन्ग था, इसका रेंज होता है शॉर्ट, ठीक है। इसका साइज कितना होता है, सब न्यूक्लियर साइज तक का, ठीक है, मतलब न्यूक्लियर लेवल का आप समझ सकते हैं, न्यूक्लियस कितना छोटा होता है, उसके हिसाब से इसका रेंज डिफाइन किया गया है, जो कि है काफ़ी छोटा, ठीक है। इसका रेंज को हम लोग बोलते हैं वेरी शॉर्ट, और इसको हम लोग एक नंबर भी देते हैं, वो होता है 10⁻16 मीटर। 10⁻16 मीटर सोच लीजिएगा कितना छोटा है ना, यहाँ तक इसका रेंज होता है। इसका एग्जिस्ट बिटवीन कितने कितने एग्जिस्ट करता है, ये एग्जिस्ट करता है बिटवीन सम एलिमेंट्री पार्टिकल, किसी एलिमेंट्री पार्टिकल्स में, ठीक है, किसी एलिमेंट्री पार्टिकल्स में एग्जिस्ट करता है। ऑलराइट, तो हम लोग का ये भी क्लियर हो गया। अब फाइनली हम लोग बात करते हैं स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स की, जैसे कि आप लोग ने सबने गेस कर लिया होगा, ठीक है। तो हम लोग ने वो पढ़ा था कि स्ट्रॉन्ग फोर्स के बारे में, स्ट्रॉन्ग फोर्स यानी दैट इज न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। न्यूक्लियर फोर्स को इटसेल्फ अगर बस बात की जाए, सिर्फ न्यूक्लियर फोर्स बोला जाए तो वो होता है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। वीक फोर्स की बात की जाए तो वो वीक न्यूक्लियर फोर्स है, ठीक है। इसका रिलेटिव स्ट्रेंथ होता है 1, इस चीज से हम लोग बाकी तीनों को डिफाइन करते हैं। अगर स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स एक, फॉर एग्जाम्पल 1 न्यूटन है ना, तो ग्रेविटेशनल फोर्स कितना होगा, 10⁻38 न्यूटन। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होगा 10⁻2 न्यूटन, और ये होगा न्यूक्लियर फोर्स 10⁻13 न्यूटन, ठीक है। इसका रेंज क्या होता है, इसका भी रेंज छोटा ही होता है ना, इतना अगर बड़ा फोर्स है, इनका भी रेंज अगर बड़ा होने लगे तब तो पूरा कयामत आ जाएगा यूनिवर्स में, है ना। इसका भी रेंज होता है छोटा, दैट इज स्मॉल न्यूक्लियर साइज, शॉर्ट न्यूक्लियर साइज, तो थोड़े डिस्टेंस के होता है, अगर उसको हम लोग डिस्टेंस वाइज नापें उसको 10⁻15 मीटर हम लोग अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं, ठीक है। और ये किस में एग्जिस्ट करता है, ये एग्जिस्ट करता है बिटवीन न्यूक्लियॉन्स, ठीक है। तो फिर आप लोग सोच रहे होंगे गाइस कि न्यूक्लियॉन्स क्या होता है ना, ये तो नया टर्म है मे बी, तो आप लोग बताओ, ये कुछ नहीं होता है, ये सिंपल है, न्यूक्लियॉन्स इज नथिंग, दैट इज द प्रोटॉन्स एंड, ठीक है, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स, न्यूट्रॉन्स, ठीक है, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को ही हम लोग न्यूक्लियॉन्स बोलते हैं। यानी अगर हम लोग एक एटम को बनाए, एक एटम को हम लोग एक स्कीमेटिक डालें, है ना, तो एक एटम का फोटो बनाया गाइस, तो उसमें हम लोग देख सकते हैं कि एक बेसिकली एक हम लोग का एक न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में क्या होता है, न्यूक्लियस में गाइस हम लोग का प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स एग्जिस्ट करते हैं, पी प्लस है, ठीक है, प्रोटॉन्स प्लस न्यूट्रॉन्स हम लोग समझ सकते हैं, ये एक काफ़ी छोटा पार्ट होता है एटम का, और इसके अराउंड एक सर्कुलर ऑर्बिट में हम लोग का इलेक्ट्रॉन, जो कि काफ़ी छोटा साइज होता है, ये तो इसके रिस्पेक्ट में बहुत छोटा होता है, इसका मास भी बहुत कम होता है, ठीक है। ये अगर इसके अराउंड घूम रहा है, ये अपना एक एटम है। जैसे सब लोग को पता ही, रदरफोर्ड ने एक्सपेरिमेंट भी किया था, रदरफोर्ड प्लम कोडिंग मॉडल, उसने बोला था, तो मैंने पिछले क्लासेस में पढ़े हैं, ठीक है। हालांकि जो भी काम में आएगा हम लोग बताते चलेंगे गाइस, सभी के लिए आप लोग को पता है अंदर काफी पार्ट वैक्यूम होता है, तो अंदर जो प्रोटॉन्स प्लस न्यूट्रॉन का जो कॉम्बिनेशन होता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूक्लियॉन्स। और ये जो दोनों बंधे हुए हैं, ये काफी स्ट्रॉन्ग फोर्स से बंधे हुए हैं, काफी स्ट्रॉन्ग फोर्स से बंधे हुए हैं, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है, अंडरस्टूड। तो हम लोग ने आज क्या पढ़ा, आज हम लोग ने पढ़ा बेसिक फोर्सेज इन नेचर, यानी ये चारों के बारे में, ग्रेविटेशनल जो कि एक वीक फोर्स है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और काफ़ी स्ट्रॉन्गर फोर्स है, वीक फोर्स का भी हम लोग ने यूनिट पढ़ा, ये होता है 10⁻13 यूनिट, इसका ग्रेविटेशनल का था 10⁻38, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक था 10⁻2, और न्यूक्लियर फोर्स था 1 यूनिट, ठीक है। इसी तरह से हम लोग ने आज इन सभी टॉपिक्स के बारे में पढ़ा, और हम लोग ने जाना कि इनका जो रिलेटिव स्ट्रेंथ है, इनका जो रेंज है, कितनी दूरी तक ये एप्लीकेबल होता है, और किन किन ऑब्जेक्ट्स के बीच में एग्जिस्ट करता है, वो हम लोग ने पहचाना, ठीक है। तो इसी के साथ गाइज ये उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये क्लास समझ में आया होगा, पसंद आया होगा। मिलते हैं जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग मेहनत करते रहिए, और हम लोग जल्द ही आप लोग के सामने फिर से हाजिर होते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, ठीक है। ऑलराइट गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।